मित्रों नमस्कार, मैं डॉक्टर वीपी त्रिपाठी अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, आज मैं एक ऐसे कष्ट साध्य रोग की औषधि बताने का प्रयास कर रहा हूं जिसके 5 दिन प्रयोग से ही ये कष्ट साध्य बीमारी अवश्य ही ठीक हो जाएगी। इस बीमारी को हम काली खांसी अर्थात व्हूपिंग कफ के नाम से परिचित है। ये बीमारी अमूमन छोटे बच्चों को अधिकतर होती है, किंतु कभी कभी वयस्क व्यक्तियों को होते भी देखी गई है। ये बीमारी जिस बच्चे को हो जाती है और जब खांसी का वेग आता है तो नाक, लार और यहाँ तक कि छोटे बच्चों की पेशाब तक छूटते देखी गई है। इस कष्ट साध्य बीमारी का अत्यंत ही सुगम सा उपाय है जिसे आप घर में प्रयोग करके और अपने बच्चे को स्वास्थ्य लाभ दे सकते हैं। इसके लिए किसी किराना की दुकान से आप थोड़ी सी फिटकरी ले लें और उस फिटकरी को तवे में रख करके अच्छे ढंग से भून करके उसका लावा बना ले। जब वो लावा पूरी तरीके से बन करके और ठंडा हो जाए तो उसे पीसकर किसी कांच के पात्र में हिफाजत से रख ले। ये आपकी औषधि अब निर्मित हो चुकी है। यदि आप लोगों ने अभी तक डॉक्टर वीपी त्रिपाठी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल की बटन को अवश्य ही पुश करें ताकि हमारे आगामी स्वास्थ्यवर्धक वीडियो सुगमता से देखने का अवसर अवश्य ही प्राप्त होता रहे। मित्रों, ये आपने जो फिटकरी का फूला तैयार किया है इसकी 125 mg अर्थात 1 रत्ती की मात्रा लेकर के और उसमें 2 रत्ती अर्थात 250 mg मिश्री मिला करके आप सुबह शाम बच्चे को फंका दें और ऊपर से 1-2 घूंट गुनगुना पानी पिला दें। यदि आप ऐसा निरंतर 5 दिन प्रयोग कर लेते हैं तो निसंदेह बच्चे की काली खांसी हमेशा हमेशा के लिए अवश्य ही समाप्त हो जाएगी और उसके मल से वो जो सूखा हुआ कफ है वो निकल करके बाहर हो जाएगा। किंतु एक बात का स्मरण रखना है कि यदि ये औषधि किसी वयस्क व्यक्ति को प्रयोग करनी है तो इसकी मात्रा दूनी अथवा बलाबल के अनुसार सेवन करें जिससे अवश्य ही लाभ प्राप्त होगा। मित्रों, यदि इसके उपरांत भी अगर कोई विशेष असुविधा समझें तो हमारे मोबाइल नंबर 9415474531 पर निःसंकोच संपर्क कर सकते हैं। मित्रों, धन्यवाद। जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरि।